हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे पर्पस एंड एप्लीकेशन ऑफ कटिंग फ्लूइड। हम कटिंग फ्लूइड को ड्यूरिंग मशीनिंग और ग्राइंडिंग क्यों यूज़ करते हैं, इसके बारे में आज की वीडियो में हम बात करेंगे। इसकी आगे वाली वीडियो में हम टाइप्स ऑफ कटिंग फ्लूइड के बारे में बात करेंगे और कौन कौन से कटिंग प्रोसेस में कौन कौन सा हम कटिंग फ्लूइड यूज़ करते हैं उसके बारे में बात करेंगे। आज हम बात करते हैं एप्लीकेशन ऑफ कटिंग फ्लूइड और पर्पस ऑफ कटिंग फ्लूइड। ठीक है, फर्स्ट पॉइंट है, मेनली बात करें कटिंग फ्लूइड के 3 काम होते हैं। पहला काम होता है हीट को रिमूव करना, दूसरा काम होता है लुब्रिकेशन का, तीसरा काम होता है चिप को रिमूव करना। ठीक है, वेस्टेज जो मटेरियल रिमूव होता है जिसे हम बोलते हैं चिप, उसे रिमूव करना। ठीक है, अभी हम डेफिनेशन से इसे बात कर लेते हैं डीपली। कूलिंग ऑफ द जॉब एंड द टूल टू रिड्यूस द डेट्रीमेंटल इफेक्ट्स, इसका मतलब होता है हार्मफुल इफेक्ट्स ऑफ कटिंग टेम्परेचर ऑन द जॉब एंड टूल। ठीक है, जब हम कटिंग प्रोसेस करते हैं विद द हेल्प ऑफ टूल तो क्या होता है, हीट प्रोड्यूस होती है। ठीक है, जब टूल वर्कपीस से मटेरियल को रिमूव करता है तो हीट प्रोड्यूस होती है ड्यू टू फ्रिक्शन। इस हीट को रिमूव करने के लिए हम कूलेंट को यूज़ करते हैं। ठीक है, ये कूलेंट हीट को रिमूव कर लेता है। ठीक है, और अगर ये हीट को हम रिमूव ना करेंगे तो हीट इफेक्टिव जोन बन जाएंगे। ठीक है, वर्कपीस हीटअप हो जाएगा, टूल हीटअप हो जाएगा। अगर वर्कपीस हीटअप हो जाएगा तो उसकी प्रॉपर्टीज चेंज हो जाएंगी। ठीक है, इसके लिए हम कटिंग फ्लूइड को यूज़ करते हैं टू रिमूव द हीट फ्रॉम द कटिंग जोन। ठीक है, अगर टूल हीटअप हो गया तो जो टूल टिप होती है वो सॉफ्ट हो जाती है और फिर वो अच्छी तरीके से कटिंग प्रोसेस नहीं कर पाती। ठीक है, इसलिए हमें जो कटिंग जोन है इससे हीट को रिमूव करना पड़ता है, इसलिए हम कटिंग फ्लूइड को यूज़ करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट इसका एडवांटेज है कटिंग फ्लूइड की, लुब्रिकेशन एट द चिप टूल इंटरफेस। ठीक है, जब चिप रिमूव होती है वर्क पीस से तो जो चिप और टूल के बीच में जो इंटरफेस होता है उसमें ये लुब्रिकेशन प्रोवाइड करता है कटिंग फ्लूइड। ठीक है, एंड द टूल फ्लैंक्स टू रिड्यूस द कटिंग फोर्सेस एंड फ्रिक्शन एंड दस अमाउंट ऑफ हीट जनरेशन। ठीक है, सिंपल काम है, ये जो कटिंग फ्लूइड है ये एक लेयर बना लेता है, लुब्रिकेंट की थिन लेयर, जो कि फ्रिक्शन को रिड्यूस करती है। ठीक है, जिसकी वजह से कम कटिंग फोर्सेस लगती हैं, कम फ्रिक्शन होती है। अगर कम फ्रिक्शन होगी तो फिर कम अमाउंट ऑफ हीट जनरेट होगी। ठीक है, ये था इसका सेकंड एडवांटेज और पर्पस। ठीक है, थर्ड है इसका क्लीनिंग द मशीनिंग जोन बाय वॉशिंग अवे द चिप। ठीक है, पार्टिकल्स एंड डिबर्स विच इफ प्रेजेंट्स स्पॉइल द सरफेस फिनिश एंड एक्सेलरेट्स डैमेज ऑफ द कटिंग एज। ठीक है, अगर जो कटिंग जोन में जो चिप्स रिमूव होती है, ठीक है, जब हम कटिंग प्रोसेस करते हैं जो चिप्स को अगर हम रिमूव ना करेंगे कटिंग जोन से तो क्या होगा, वो चिप्स सरफेस हमने फिनिश हमें चाहिए, हाईली स्मूथ सरफेस चाहिए, उसकी रफनेस को इंक्रीज़ कर देंगे। ठीक है, ये जो चिप्स है उस सरफेस की रफनेस की वैल्यू को इंक्रीज़ कर देंगे। ठीक है, इसलिए हमें इन चिप्स को रिमूव करना होता है। ठीक है, ये काम करता है कटिंग फ्लूइड इन चिप्स को कटिंग जोन से रिमूव कर देता है, यानी कि वॉश आउट कर देता है। ठीक है, फोर्थ पॉइंट है प्रोटेक्शन ऑफ नेसेंट्स फिनिश्ड सरफेस, अ थिन लेयर ऑफ कटिंग फ्लूइड स्टिक्स टू द मशीन्ड सरफेस एंड दस प्रिवेंट इट हार्मफुल कंटेमिनेशन बाय गैसेस प्रेजेंट इन द एटमॉस्फेयर। ठीक है, इसका फोर्थ काम है, एक जो लुब्रिकेशन की थिन लेयर बनती है वो प्रोटेक्ट करती है मशीन सरफेस को फ्रॉम डस्ट पार्टिकल्स से। ठीक है, ड्यूरिंग मशीनिंग प्रोसेस जो एटमॉस्फेयर में डस्ट पार्टिकल्स हैं अगर मशीन सरफेस के साथ कांटेक्ट में रहेंगे तो वो सरफेस फिनिश को अफेक्ट करेंगे। ठीक है, इसलिए जो ये लुब्रिकेंट की और कूलेंट कटिंग फ्लूइड की जो थिन लेयर है ये मशीन सरफेस को प्रोटेक्ट करती है डस्ट और डर्ट पार्टिकल से जो कि एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट है। ठीक है, ये थे मेन एडवांटेज ऑफ कटिंग फ्लूइड जो कि हम यूज़ करते हैं ड्यूरिंग मशीनिंग एंड ग्राइंडिंग। थैंक यू।